ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਜਨਾਜ਼ੇ ਜ਼ਰੂਰ ਪੜਾ ਗਿਆ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਫਰਜ਼ ਮੇਰੀ ਚੋਰੀ ਚ ਪਾ ਦੇ ਮਾਲਾ। ਓਏ ਨਾ ਸੁਣੀਏ, ਕਾਲੀ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਦੇ ਕੇ ਮੰਗਿਆ ਵੀ ਉੱਤੇ ਕੀ। ਮਾਫ਼ ਤੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਖਾਣਾ ਦੀ ਹਵੇਲੀ ਚ ਕਰ ਦੇਣਾ ਸੀ ਓਏ। ਇਤਨਾ ਬਦਮਾਸ਼ ਇਬਰਾ ਤੂੰ। ناظرین، آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ شوٹنگ کیسے ہوتی ہے، کیونکہ میں نے تو بہت فلموں کی شوٹنگ دیکھی ہے اسٹوڈیو میں جا کے، بلکہ تنویر صاحب بھی میرے ساتھ ہی جایا کرتے تھے، اور آپ یہ باری اسٹوڈیو کے پہلے آپ کو میں دکھاتا ہوں کہ باری اسٹوڈیو کے یہ آپ کچھ سین دیکھیں کہ اجڑا اجڑا ہوا چمن، اجڑا پڑا ہے یہ اجڑا پڑا، اور اس میں گھاس ہو گئے ہوئے جہاں پہ سٹ لگتے رونقیں ہوتی تھی، رونقیں ہوتی تھی۔ ایک رات میں میں نے باری اسٹوڈیو میں تین تین فلموں کی شوٹنگ دیکھی، میں نے گلفام کی شوٹنگ دیکھی، پھر آگے کوبرا تھی شاید رانا صاحب کی، وہیں پہ قبرستان بناتے تھے، وہ قبروں میں سے وہ گوری اور نادرا وہ بھاگری ہوتی تھی، وہ سین دیکھے، پھر آگے ریاض گجر سلطان رہی صاحب کے وہ آگے سیٹ، گاؤں کے سیٹ، یہ جو آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں باری اسٹوڈیو کی، یہاں پہ سیٹ ہوتے تھے بڑے بڑے لگے ہوئے، اور یہ آپ اندر کا ماحول دیکھیں اسٹوڈیو کا، اسٹوڈیو میں یہ جو بڑی ساری آپ کو سیڑھی نظر آ رہی ہے نا، اس کے اوپر چلتے تھے، اوپر چھت کے اوپر چھتری ہوتی تھی، جو اوپر اوپر ہوتی لائٹیں جس کو کہتے تھے ایکشن کیمرہ، لائٹ ایکشن کیمرہ، وہ اوپر ٹین کی چھت ہوتی تھی نا، ہاں ٹین کی چھت اوپر ہوتی تھی نا، لیکن جو یہ صرف اسٹوڈیو کے سیٹ لگاتے تھے جہاں تک اداکار کی یہ تھوڑی سی اونچائی، آٹھ فٹ تک، باقی اوپر لائٹیں لگی ہوتی، باقی اوپر لائٹیں ہوتی تھی، سیٹ ہوتا نیچے فرش بناتے تھے، کیونکہ فرش پہ تو کیمرے آتے تھے، چھتیں بہت ہی بڑے، کوئی شباب صاحب کوئی کوٹھی دکھاتے تھے، پھر وہ چھتیں بنایا کرتے تھے، جیسے آج کل سیلنگ ہوتی ہے نا، وہ اس طرح سیلنگ کرتے تھے، اس میں لائٹیں لگاتے تھے بڑے، جیسے اس کا سہیلی فلم کا اللہ ہے تیری شان، یا اپنوں کیا تھا، وہ کھڑی بھی اوپر ہوتی ہے شبنم، پھر کسی کسی فلم میں، یا پھر وہ کسی کوٹھیوں میں کرتے تھے چھتوں والی، اور یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ اتنی لائٹیں، آج کل کتنی ٹیکنالوجی ہے، لائٹیں آج کل بالکل کم لائٹ سے بھی اب بن جاتے ہیں، اور میں جب کیمرے اچھے آ گئے نا، یہ سیڑھی لمبی ساری سیڑھی ہے، اس پہ لائٹ مین چڑھ کے جایا کرتے تھے، چاروں طرف اس کے نا پھٹے یہ لگے ہوئے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں ویڈیو میں، یہ اس پھٹوں پہ بیٹھے ہوتے تھے لائٹ مین، 10-12 لائٹ مین ہوتے تھے، دو تین اس طرف ہال کے بیچ میں سیٹ اداکار ہوتے تھے، مشکل کام تھا، اور وہاں سے پھر وہ ڈائریکٹر جس وقت، کیونکہ لائٹ ضائع ہوتی تھی، بجلی ضائع ہوتی تھی، وہ ہر وقت تو لائٹ نہیں جلا سکتے تھے، ظاہر ہے وہ پھر اس حساب سے جس طرح یعنی رزلٹ دیتے تھے وہ فلم کا، اور پھر جس وقت وہ ساری لائٹیں جل جاتی تھی، پھر وہاں پہ سیٹ پر سوئی بھی پڑی ہونا وہ بھی نظر آتی تھی، سوئی بھی اتنی لائٹ ہوتی تھی، پھر دن کا سامان بنا جاتا، دن بنا دیتے تھے وہ، اور پھر یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ پیچھے دیواریں ہیں اجڑی ہوئی، یہاں پہ سیٹ لگتے تھے، یہ گاؤں کے سیٹ تھے، اور یہاں پہ لاش کشمیری صاحب، ادیب صاحب، جاگیردار بنے ہوتے تھے، پیچھے پردے لٹکاتے تھے، لمبے لمبے پردے ہوتے تھے، کلر، اصل میں اسٹوڈیو میں کام کرنا آسان ہوتا ہے نا، اسٹوڈیو اگر یہ کسی گاؤں میں جائیں وہاں پہ پھر ڈسٹربنس ہوتی ہے، اسٹوڈیو میں سارا سامان بھی ہوتا ہے، ٹیکنیشین بھی ہوتے ہیں، سارا ساری چیزیں، اس وقت اسٹوڈیو میں آسان تھا، اداکاروں کو سب کو وہیں پہ جانا پڑتا، اور آج کل ایسی ٹیکنالوجی ہے کہ اداکار چاہے اپنے گھر بلا لے کیمرہ مین کو، بالکل ایسے ہی سب کو اپنے گھر بلا لے، وہ چھوٹی چھوٹی لائٹیں آ گئی ہیں، چھوٹی چھوٹی لائٹوں سے آپ اتنی، یہ ہماری تھوڑی سی لائٹ سے ہم اتنی لائٹ، مائک بھی پہلے وہ مائک بوم ہوتا تھا بڑے، وہ ایک سوٹی پہ ڈنڈے سے وہ مائک سر کے اوپر، اکثر دیکھا ہوگا پی ٹی وی کے پروگرام میں، پی ٹی وی میں بھی نا اکثر فلموں میں آپ کو وہ مائک لٹکا ہوا نظر آتا ہوگا، تو سایہ اس کا نظر آتا تھا، سایہ ہوتا تھا، یا وہ خود بھی مائک نظر آتا تھا، ایک اور ہوتا تھا ریفلیکٹ، نہیں ہوتا ریفلیکٹر، ریفلیکٹ آپ نے دیکھا ہوگا، میں بھی دیکھ رہا تھا وہ دن گانے، یہ اس کا نا
उंगली पकड़ के रास्ता दिखा दे अपने ऊपर आएगा। जब आउटडोर में थे ना, वो जो बड़ी बड़ी रिफ्लेक्टर होते थे ना, उसका साया कैमरों में आ रहा था, धूप धूप से या चेहरे पे या आंखों के गिर दिए जो हल्के ना आए, बिल्कुल रिफ्लेक्टर से वो रिफ्लेक्ट से वो करते। आखिरी टाकरा फिल्म मुझे याद है, मैं शकरपुरिया में गया था, तो वहां पे जावेद शेख साहब और सवेरा, हाँ, उनका गाना फिल्माया जा रहा था, तो रिफ्लेक्टर थे वहाँ पे ना, आउटडोर में ज्यादा रखते हैं ना, बचपन की बात है उस टाइम वो इसलिए गाने पे सब ज्यादा मेहनत की जाती थी। और नाजरीन, मैंने जो गुलफाम की शूटिंग देखी उसका मैं थोड़ा सा किस्सा बताता हूँ आपको। तो पहले आते वो जो एक्स्ट्रा गुंडे जिनको सुल्तान अली साहब मारते हैं ना, मैं असनैन साहब के साथ बैठा हुआ था। असनैन साहब कहते हैं बस तू देखी जा। असनैन साहब बहुत ही नाइस इंसान थे, मुझे जितने भी डायरेक्टरों से मैं मिला हूँ सबसे अच्छे असनैन साहब लगे हैं। अल्लाह ताला उनको जन्नत में जगह दे, वफात पा गए। और बहुत फास्ट फिल्म बनाया करते थे, बहुत 2 महीने में फिल्म बना के वो टॉप की फिल्म बनाई उन्होंने। अल्ताफ सैन साहब भी बहुत अच्छे, वो भी बहुत नाइस इंसान थे, और संस्कृत साहब भी थे। और वहाँ पे वो मैं गुलफाम फिल्म थी, शान और गोरी और सुल्तान रई साहब थे। सुल्तान रई साहब वो क्लब में आते हैं, वो मारते हैं, तो सुल्तान रई साहब के पहले सीन रिकॉर्ड, वो कह रहे थे सुल्तान रई साहब मैं आगे कितने जाना है, तो सुल्तान रई साहब के असनैन साहब कहते सीन ले लो। तो सुल्तान अली साहब बंदूक कैसे करते थे, वो अपनी तरफ किया करते थे, अकेले लगे हुए, आगे कोई गुंडे नहीं है, जिनको वो मार रहे ना कोई नहीं। सुल्तान अली साहब ठा ठा इस तरह का, बस वो अच्छा आवाज भी नहीं। जिस वक्त शूटिंग आप देखते हैं ना, आपको पता नहीं चलेगा यार ये क्या बोर काम है, कोई अच्छा नहीं। जिस वक्त उसको एडिटिंग करके साउंड इफेक्ट्स होते हैं, जिस वक्त आपने ड्रामा बनाया था, आपने वो एडिटिंग किया था, जिस वक्त हमने बना रहे थे कोई नहीं, जब मैं सो गया तो इसने एडिटिंग करके जिस वक्त वो दिखाया सुबह को, मुझे एकदम जोश आया। मैंने कहा पूरा ये तो ड्रामा हम बना के छोड़ेंगे एक रात, फिर उसके बाद हमने मंजिल बनाया, तो हम आपको ड्रामा भी आपको दिखाएंगे। तो मैं ये चूंकि मैं शूटिंग देख चुका था टीवी पे भी, कोयटा में धुआं ड्रामे की मैंने सारी शूटिंग टीवी पे, 3 कैमरे होते थे, 3 कैमरे क्लोज, एक एक्टर पे क्लोज होता था, एक मिड पे होता था, एक लॉन्ग शॉट पे होता था, और 3 कैमरों से शूट होता था। जो ड्रामे थे ना, पुराने ड्रामे, उनमें एडिटिंग कम किया करते थे, कम थी, लगातार मुकालमे, यानी रिहर्सल इतनी करते थे कि मुकालमे लगातार बोलने, फादर जवाल साहब बहुत लंबे, उनके बारे में तो मशहूर है कि वो बहुत लंबे लंबे मुकालमे, बड़े ज़हीन थे इस मामले में। अच्छा, तो वो 3 कैमरों से होती थी फिल्म, एक We'll be right back.
कैमरे से होती है। देखिए अभी सुल्तान अली साहब मार एक गोलियां मार गए, मैंने वो सुल्तान अली साहब की बंदूक देखी आगे से बंद थी, सुल्तान अली साहब और इतने संजीदा होके मार रहे ना, जैसे वो इतने जबरदस्त असरात दे रहे, पता नहीं कितने को मारे वो ठा ठा ठा, ये एक्टिंग थी उनकी, इनके वो थे। अच्छा अकेले चले गए, वो वर्दी वो पहनी हुई थी उन्होंने, बड़े हुई जो उनका गेटअप था तो बंदूक। अच्छा थोड़ी देर के बाद सुल्तान अली साहब दूसरे साइड पे चले गए रियाज गुजर पे, मैं वहीं पे था। थोड़ी देर के बाद जितने भी एक्स्ट्रा गुंडे थे जिनको सुल्तान अली साहब ने मारा था वो आए, उनके अंदर वो खून की ब्लड की थैलियां होती थी, वो फिर बिजली के वो लगाते थे शॉर्ट, बिजली के करंट देते वो फटती थी, वो फिर गिरते थे, वो अकेले गिर रहे, उनके फिर शॉर्ट ले रहे, तो वो कहते कि सारा कुछ ये एडिटिंग में होगा और आप देखेंगे। नाजरीन ये देखे, ये बारिश स्टूडियो ये गांव होते थे, यहाँ पे सेट लगते थे, अनोखा दाज के ये सारी शूटिंग इधर असलम दास साहब ने की। जो दाज पड़ा होता पूरा गांव दिखाया, पूरे बस्तियां दिखाते थे, और ये वो स्टूडियो जिसमें आपने बड़े बड़े गांव देखे हैं, बड़े बड़े घोड़े पे मौला जट पे जो पहला गाना आलिया साहबा गा रही होती है, और अदीब उसके वो नाच रही होती है बारिश स्टूडियो में, और यूनुस मलिक साहब के तो ये पसंदीदा स्टूडियो सबसे ज्यादा उनके यहाँ पे सेट लगा करते थे। बाकी उर्दू फिल्मों के अंदर होते थे, इनके बड़े बड़े हॉल होते हैं स्टूडियो के, और अभी ये दीवारें हैं सिर्फ, आपको ये नजर आ रही है उजड़ गया सब कुछ। रोनी क्यों है मासी परकते, तू ताज मंगदी से ताज तनु मिल गया। कहां गई वो रोन के, ना वो स्टूडियो है, अब कोई घरों में कर लेता या कराची में फिल्म इंडस्ट्री चली गई है, लेकिन जो काम यहाँ के आदातकार जो लाहौर के थे ना वो लेते थे, जो इनमें क्वालिटी थी उनकी लिखने की डायरेक्शन की। चेक कैश करा ले आई वो तेनू एक किसी ने नहीं दसा कि जो चेक कैश हो जाता है फिर चेक वापस नहीं मिलता। और नाजरीन हम आपको ये भी बताएंगे फिल्म बनती कैसे, और वो बाद में हम बताएंगे पूरा आपको सब्जेक्ट बताएंगे, आप किसी ठगों के पास ना जाएं, और हम बताएंगे कि आपको सारी चीजें, क्योंकि हमने ये सारे एक्सपीरियंस किए हुए हैं, हमने ड्रामे भी बनाए, तो हम भी गए इन सब ठगों के पास जाते रहे। देख मासी बरकते इस ताज ते कितना सोना रंग चढ़िया, इस ताज ते कितना सोना रंग चढ़िया, तेरी पैर दे खून दा रंग, तेरे पुत्र दे खून दा रंग, तेरे सुहाग दे खून दा रंग, देखो जादू का ताज किसे नु नहीं मिलिया होना, मासी बरकते किसे नु नहीं मिलिया होना, किसे नु और सारे मुख्तलफ वो धोखा देने वाले होते हैं, या कोई एकेडमी बनाई होती है, कोई सीख के नहीं आता, ये अल्लाह ताला की तरफ से खुदादाद सलाहियत होती है। हाँ वो थोड़ा सा कैमरा वर्क या एडिटिंग सीख सकता है, जो एक्टिंग है ना, एक्टिंग कोई नहीं कर सकता जब तक उसमें खुद सलाहियत नहीं होगी, आप उसको थोड़ा सा पॉलिश कर सकते हैं या मुकालमे, बाकी अल्लाह ताला की तरफ से ही होती है। बाकी ये चीज़ें आप, ये स्टूडियो का हमने आज थोड़ा सा बताया है कि शूटिंग कैसे होती थी, और हमारे दौर में ये पर्दे लगे होते थे, सोफे यहाँ पे लगे होते थे, ये गांव का सेट आया, ऊपर छत होती नहीं थी, सिर्फ आपको दीवारें दिखाते थे वो गांव की भी, जो हवेलियाँ नहीं होती थी बड़ी बड़ी, यहाँ पे एक गुंडा खड़ा है, वहाँ पे दूसरा खड़ा है। टाइटैनिक फिल्म आदि स्टूडियो में बनी है, कितनी बड़ी फिल्म है, कितनी बड़ी फिल्म है। टाइटैनिक ने तो स्टूडियो में सेट लगाया था, वो कह रहा था इतना खर्चा कहां करते हैं उस वक्त, ये आजकल के जितने सॉफ्टवेयर आ गए ना उस वक्त आ जाते हैं। टाइटैनिक का जो प्रोड्यूसर था ना वो कह रहा था कि मेरे आधी रकम बच जाती, बजट उसका इतना बड़ा बजट उन्होंने सेट टाइटैनिक का एक स्टूडियो में लगाया था। बताएंगे हम
कि फिल्म कहाँ से शुरू होती है, स्क्रिप्ट कैसे लिखा जाता है और कैसे सीन किस तरह पहले लिए जाते हैं और किस तरह फिर वो सारे सीन जितने भी एक्टर होते हैं किस तरह उसका कैमरा वर्क होता है, किस तरह फिर वो एडिटिंग पे जाता है, किस तरह फिर वो एडिटिंग के फिर बैकग्राउंड म्यूजिक होता है, दो बार एडिटिंग की जाती है, एक फिर फाइनल एडिटिंग होती है, डबिंग भी होती है, डबिंग भी होती है, डबिंग होती है, डबिंग के बाद फिर वो म्यूजिक जो होता है ना, म्यूजिक एंड में, म्यूजिक सबसे एंड पे होता है। वो हम आपको एक एक चीज पूरी क्लासे होंगी हम इंशाल्लाह आपको बताएंगे कि आप खुद डायरेक्टर बन जाएंगे इंशाल्लाह। स्क्रिप्ट से लेके कैसे लिखा जाता है, मुकालमे कैसे लिखे जाते हैं और उसका स्क्रीन प्ले होता है पूरा, बिल्कुल, तो और जगह कौन सी होती है, जिस जगह पे शूटिंग करनी है, किस किरदार ने पहुंचना है, किसने, एक एक मुकालमे पे लिखा जाता है ना कि इस मुकालमे का इतने हिस्से पे क्लोज करना है, इतने पे दूर कैमरा रखना है, ये सारी चीजें जो अहम इसमें अहम बात कोई एक्टर कर रहा है या देखने वाला है सुनने वाला, उसका क्लोज कैसे लिया जाता है, सुनने वाले के तासरात कैसे लिए जाते हैं, एक एक चीज हम आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह, आपको मजा आएगा जो हम नेक्स्ट आपको बताएंगे। जिनको शौक है, हमें भी शौक था लेकिन हम अपनी उम्र गुजार बैठे, तो नेक्स्ट आने वालों को हम बताएंगे कि फिल्म कैसे बनती है, फीचर फिल्म, सनमे की फिल्म, बड़ी स्क्रीन की फिल्म, क्योंकि हमें ज्यादातर शौक फिल्म का ही रहा है, क्योंकि फिल्म ही हम इनके एक कैमरा यूज होता है ना फिल्म एक, में एक कैमरा यूज होता है, ड्रामे बनते हैं उसमें तीन चार कैमरा, एक कैमरे को बार बार एक्टर वो मकाल में बोलता है तो किस तरह, अब तो वैसे ज्यादा कैमरे भी यूज होते होंगे, अब तो वो मिक्सर है उससे वो फिर कर लेते हैं या एडिटिंग में कर लेते हैं, दो तीन कैमरे, कोई खतरनाक शॉट हो ना वो दो तीन कैमरे से फिल्माया जाता है, इसने जंप पे लगाने को बार बार नहीं होते, वो बार बार नहीं होते, वो हर एंगल से फिर लेना पड़ता है, एडिटिंग में जोड़ एडिटिंग हर एंगल से, कोई क्लोज पे ले रहा होता है, कोई दरिया में छलांग लगा रहा है, गाड़ियां गिर रही हैं, वो सारा कुछ वो बाद में वो एडिटिंग में आते हैं। नाजरीन ये था हमारा थोड़ा सा प्रोग्राम, ये हमारे बारी स्टूडियो, आगे फिर शाहनूर स्टूडियो का भी हम बताएंगे कि उसकी हालत क्या है, फिर शबाब स्टूडियो के बताएंगे, वहाँ पे तो सईद नूर साहब ने अपना स्टूडियो कुछ बना लिया है, उसकी तो रौनकें कुछ हैं, वो शूटिंग करते रहते हैं, लेकिन सिनेमा उजड़ गए, स्टूडियो उजड़ गए, स्टूडियो उजड़ गए, सिनेमा उजड़ गए, तफरी खत्म होगी, अब सिर्फ ये आज बाजे बजाते रहे 14 अगस्त के, अब तो कुछ भी नहीं है, अब ऑर्डरिंग करते हैं जाके लोग या जाके पार्कों में चले जाते हैं, सिनेमा क्योंकि आजकल अपनी जेबों में मोबाइल सिनेमा, मोबाइल पे, यूट्यूब पे और अपने घरों में प्रोजेक्टर और या बड़ी बड़ी एलईडी लगा ली है, तो फिर सनमे पे कौन जाएगा, यूट्यूब पे भी पहले लोग चलो देखते थे, अब तो मैं वो शॉर्ट वीडियो रील्स आ गई है, पहले फिर भी चलो यूट्यूब पे मुकम्मल फिल्म, लेकिन जो फिल्म देखने वाले हैं वो मुकम्मल देखते हैं, हाँ जो हमारे जैसे हैं पुराने लोग देखते हैं, लेकिन आजकल के लोगों के पास टाइम नहीं है, बस ऊपर करी जाए और ये बेचैन रूह पैदा हो गई है, बड़ी बेचैन रूह आजकल के, वो कहते हैं एक मिनट में सारा कुछ मिल जाए, नहीं कुछ भी, ये कहते हैं दस्तों दस्ते देखें हम आगे बढ़े, नाजरीन ये बड़ी फास्ट दौर आ गया है, अब वो सुकून, वो माहौल, वो सिनेमे से जाना, इंटरटेनमेंट होती थी वहाँ पे जाके वक्फे में खाना पीना, फिर हम पैदल चल के उसी फिल्म की स्टोरी एक दूसरे के साथ गप्पे शप्पे लगा के हम आते थे घर तक। नाजरीन ये हमारा थोड़ा सा प्रोग्राम था फिल्म के बारे में, स्टूडियो के बारे में, तो हम नेक्स्ट भी ऐसे प्रोग्राम आपके लिए लाते रहेंगे, हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।